तो यह लड़की वॉशिंग मशीन में फंस जाती है, लेकिन इसका ही सिर्फ पिछवाड़ा ही दिखाई देता है। तभी वहाँ पर एक पुलिस वाला आता है और बोलता है कि ये कोई खेल थोड़ी ना है जो तुम वॉशिंग मशीन में फंस गई हो। यह कहने के बाद वह पुलिस वाला उसका कोना पकड़ के निकालने लगता है, लेकिन बहुत कोशिश करने के बाद वह पुलिस वाला नहीं निकाल पाता है। जब पुलिस वाला फिर से दोबारा ट्राई करने लगता है और निकालने की कोशिश करने लगता है, लेकिन तभी लड़की का हाथ पकड़ के निकालने लगता है। फिर पुलिस वाले ने बहुत कोशिश करने के बाद नहीं निकल पाया, फिर उसकी कमर पकड़ के निकालने लगता है, लेकिन पुलिस वाले ने उसके बाद कुछ ऐसा किया जिसे देख आप भी हैरान रह जाओगे। उसके बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, माँ के लिए तो सभी लाइक करते हैं, पर अगर आप अपने पापा से भी बहुत ज्यादा प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना यार, और कमेंट बॉक्स में आई लव यू पापा जरूर लिख देना। लास्ट में पुलिस वाला अपना बेहतरीन दिमाग लगाकर लड़की को निकाल देता है। पहले उसे ढकेल देता है, फिर उसका सिर पकड़ के निकाल देता है।